जय हो प्रभु, तेरी माया तेरी काया, कहीं दूर कहीं छाया। दोस्तों, आप लोग की जय जयकार करते हुए एक नए अचूक टोटके मैं आप लोग को दर्शा रहा हूँ। तो आप लोग देखिए वो टोटका बदलते मौसम में बिगड़ते हालत का अचूक टोटका। तो बने रहिए, ये देखिए कैसे होता है। जय हो। नमक को थोड़ा गर्म कर लेते हैं, बिल्कुल पीलापन हो जाएगा। और पीलापन जब हो जाएगा तब ये आपकी रेमेडी तैयार हो जाएगा। और ये फिर घरवा टोटका, आपको दवा के लिए एक पैसे भी नहीं खर्चना पड़ेगा, ना पैरासीटामोल खाना पड़ेगा, ना डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। घर में आप रेमेडी तैयार कीजिए और एक गिलास पानी ले लीजिएगा गरम, और गर्म पानी में 1 चम्मच आप हल्दी घोल दीजिएगा और थोड़ा सा स्वाद के मुताबिक जितना आप ले सकते हैं काली मिर्च, काली मिर्च पाउडर। हाँ, कुछ लोग राबिन भी बोलता है, राबिन पाउडर। तो हम लोग काली मिर्च पाउडर बोलते हैं। उस पाउडर को स्वाद के मुताबिक लीजिएगा, क्योंकि वो गला को भी साफ करेगा, छाती को भी साफ करेगा, और बलगम को भी, बलगम का तो दुश्मन है, हाँ, बलगम भी ठीक कर देगा। और आपको बताऊं कि बदन दर्द जो भी है, जिस प्रकार की भी है, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपको डॉक्टर के पास भी जाना नहीं पड़ेगा और बिल्कुल एक पैसा नहीं खर्चना पड़ेगा। ये घर के नमक से आपकी बुखार ठीक हो जाएगा। तो ये थोड़ा और पकेगा, अभी लाल हो जाएगा, पीलापन हो जाएगा, तब जाके काम आपका बनेगा, ऐसे नहीं बनेगा। तो इसको भून लेते हैं अच्छी तरह से। अब हो चुका है, लाल हो चुका है, पीला हो चुका है। तो अब हमारे रेमेडी तैयार है। अब इसको 1 गिलास गर्म पानी में आप 1 चम्मच ये नमक डाल दीजिए और 1 चम्मच हल्दी डाल दीजिए, और जितना आप स्वाद के अनुसार 1 से 3 ग्राम काली मिर्च डाल दीजिए गर्म पानी में, और घोल के आप सेवा कर सकते हैं। और नाक का, कान में और पूरा शरीर में तेल आप लगा के सो जाइए। देखिए एक आधे घंटे के अंदर पसीना छूट जाएगा, और पसीना छूट जाएगा तो समझिए कि आपकी बुखार उतर गया। मगर आपको बताऊं, गर्म पानी ही पीना, ठंडा पानी नहीं पीना है, और ठंडा चीज से परहेज करना, क्योंकि बुखार जब एक बार आता है तो 72 घंटे यानी 3 दिन तक का बुखार रहता है। तो सुबह शाम ये रेमेडी लीजिए, आपकी बुखार बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपको डॉक्टर के पास जाना नहीं पड़ेगा, और कोई दवाई आपको लेना नहीं पड़ेगा, और कोई पैसा भी खर्चना नहीं पड़ेगा। तो आज की रेमेडी आप लोग को कैसी लगी कैसी नहीं, वो कमेंट करके बताना। और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना, शेयर करना और कमेंट करना, और साथ में लाइक करके जय जयकार करना मेरा। आज की जय जयकार करते हुए आज की वीडियो यहीं पर रखते हैं। जय हो।